हेलो एंड वेलकम टू डाक बजाज ईस्ट डेली। सभी मोटरसाइकिल राइडर्स और एंथुजियास्ट मेरी इस बात से सहमत होंगे कि हमारी व्हीकल हमारी फैमिली मेंबर की तरह होती है और इसीलिए हम लेकर आए हैं वन ऑफ इट्स काइंड न्यू जनरेशन वर्कशॉप हमारे कस्टमर्स के लिए। ये आइए मैं आपको इस न्यू जनरेशन वर्कशॉप की कुछ खास खूबियों से परिचित कराता हूँ। ये है हमारा सर्विस रिसेप्शन एरिया, जहां पर हमारे फुली ट्रेन्ड सर्विस एडवाइजर अपने वाईफाई टैबलेट्स के साथ आपको रिसीव करेंगे और आपके बताए हुए कामों को अच्छे से सुनकर समझकर एक फुली डिजिटल जॉब कार्ड तैयार करेंगे विद नो वेटिंग टाइम। जॉब कार्ड खोलने के तुरंत बाद आपकी गाड़ी को पीएम शैम्पू के साथ होम वॉश करके रिपेयर्स के लिए तैयार किया जाता है ताकि गाड़ी का काम साफ सफाई से हो। ये हमारी स्टेट ऑफ द आर्ट न्यू जनरेशन वर्कशॉप है, जहां पर टोटल 14 वर्किंग बेस हैं, जिनमें से 4 बेस हमारे हाई एंड बाइक जैसे कि डोमिनर पल्सर के लिए और 2 बेस एसेंशियल सर्विसेज में जुड़े हुए कस्टमर्स के लिए डेडिकेटेड है। ये मॉड्यूलर रैम्प वर्क स्टेशंस के साथ आपके व्हीकल को हर तरह की सुरक्षा प्रदान करते हुए कम से कम समय में सर्विस और रिपेयर करने में सक्षम है। हर रैम्प स्मोक एग्जॉस्ट सिस्टम और न्यूमेटिक गन के साथ इक्विप्ड है। हमारे बजाज द्वारा ट्रेंड एक्सपर्ट टेक्नीशियन डिजिटल जॉब कार्ड को समझकर आपके बताए हुए कामों को 100% क्वालिटी और कम से कम समय में करने के लिए सक्षम है। हमारे एक्सपर्ट टेक्नीशियन स्पेशल टूल्स का इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि हम आपकी बाइक की सर्विसिंग उत्तम क्वालिटी और प्रॉमिस टाइम में करने का वादा करते हैं। ये एक फुली इक्विप्ड बजाज जेन्युइन स्पेयर पार्ट स्टोर है, जहां पर सभी बजाज बाइक्स के हर तरह के स्पेयर पार्ट्स उपलब्ध कराए जाने का बहुत ही एफिशिएंट वेयर हाउसिंग सिस्टम है। हमने आपकी बाइक की सर्विस के दौरान आपकी सुविधा और आराम के लिए अपनी एयर कंडीशन कस्टमर लॉन्ज को शानदार कस्टमर लॉन्ज बनाया है, जहां पर कंफर्टेबल सोफास, इंफोटेनमेंट सिस्टम, फ्री वाईफाई और रिफ्रेशमेंट अवेलेबल है, ताकि आप आराम से बैठकर अपनी बाइक की सर्विसिंग देख सकें। हमारे सर्विस एडवाइजर बताए हुए समय के वादे को निभाते हुए जान सुरक्षा और आवश्यकता अनुसार रोड टेस्ट करते हैं। जांच सुरक्षा और रोड टेस्ट के बाद हमारे एक्सपर्ट सर्विस एडवाइजर आपकी गाड़ी में हुए सर्विस, रिपेयर और उनके चार्जेस को अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। कस्टमर डिलाइट हमारा मोटो है, इसीलिए हमारे मैनेजर्स और कस्टमर केयर टीम ब्रिलियंट कस्टमर एक्सपीरियंस देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। सर्विस एडवाइजर पीएम पॉलिश करवा के बाइक की डिलीवरी करते हैं। तो जब भी आपकी बजाज बाइक को चाहिए स्पेशल केयर और बजाज की भरोसेमंद सर्विस, ज़रूर आइए राग बजाज की मोटरसाइकिल वर्कशॉप में, जहां पर हमारी एक्सपर्ट टीम ऑन टाइम डिलीवरी ऑफ बाइक, जीरो वेटिंग टाइम और क्वालिटी रिपेयर का वादा करते हुए आपकी सेवा के लिए तैयार है।